रात का 11:30 बजे और मैं शादी में जा रहा हूँ शादाब भाई की। ये ट्रेन का पहला लेट कर चुकी है ये ट्रेन, अभी नैनी स्टेशन पे खड़ी हुई। देखता हूँ कितना टाइम लगता है जाने में। हम लोग एक मिर्ज़ापुर के पास पहुँच गए, वहाँ पे पहुँच गया और अभी यहाँ पे पहुँचे। बंद कराओ भाई, पानी भर गया। चलो नहीं सदमा कहेगा ये लोग साले हमारी शादी में